उसके लिए साउंड इफेक्ट कैसे तैयार किए जाते हैं। नंबर 1, विंडो को तोड़ने की ये आवाज इस तरह से रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 2, कीचड़ में चलने की ये आवाज। रियलिटी में एक बाल्टी में पानी डालकर ये कुछ इस तरह से तैयार कर ली जाती है। नंबर 3, एयरक्राफ्ट के उड़ने की आवाज को कार्डबोर्ड और टायर की मदद से रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 4, एम्बुलेंस की ये आवाज ऐसे रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 5, पंछियों की फड़फड़ाने की आवाज को कुछ ऐसे कपड़े की मदद से रिकॉर्ड किया जाता है।